Students, as we have already discussed in previous video about the preparation of haloalkanes and haloarenes, now today I am going to explain about the physical property of the haloalkanes and haloarenes. This physical property is very important for the type of reasoning questions which is always asked in board exam. Now, physical property. Of haloalkanes and haloarenes. At first, physical state. Lower haloalkanes are found in gaseous state. For example, methyl chloride, methyl bromide, so on. And higher haloalkanes found in liquid or solid state. Haloarenes found in liquid and solid state, because state depends on the mass. Next, color. All the haloalkanes are colorless at purest form. But bromide and iodide shows color in light. Remember that only bromide and iodide shows color in light. When we expose to light, it shows color. Other than, all the haloalkanes are colorless at purest form. Number 3, boiling point and melting point. Boiling point depends on the van der Waal force of attraction exists between the haloalkanes molecules. As we know, van der Waal force of attraction directly proportional to the boiling point. Van der Waal force of attraction directly proportional to the molecular mass. So, molecular mass increases, boiling point increases. All the haloalkanes have higher boiling point than its parent hydrocarbon. Methyl chloride, which is formed from the CH4, means methane. Whatever be the method, we replace hydrogen from CH4
and substitute chlorine. Here is the mass of CH4 is 12 and 4, 16, and here is the mass much and much more than the parent's hydrocarbon, so that all the haloalkanes have higher boiling point than its parent hydrocarbon. As the next point, as the number of carbon chain increases, boiling point also increases because van der Waal force of attraction increases and branching increases. Boiling point decreases because van der Waal force of attraction decreases. We can say that boiling point is inversely proportional to the branching. Example, there is a 1, 2, n chlorobutane and this tertiary butyl chloride. How can we arrange in the order of increasing boiling point? Larger the surface area, more the boiling point. Surface area decreases, boiling point decreases. If we arrange in the increasing order of boiling point, number 3 have smallest surface area, so it has less boiling point than 2, and it has less boiling point than. As the surface area decreases, boiling point also decreases. Surface area is larger here, smaller than 1 and much more smaller than 2. So we can increasing order arrange this boiling point. Next, solubility. As we know, haloalkanes are polar in nature because haloalkanes in which halogen is more electronegative than carbon, so it acquires negative charge and carbon acquires positive charge, because due to electronegative nature, shared pair of electron pulled towards the more electronegative atom. That's why alkyl halide or haloalkanes are polar in nature. Water is also a polar nature and it is known as universal solvent. फिर भी alkyl halide और haloalkanes जो होता है वो water में less solubility show करता है. Because as we know in water there is a H bond present in their molecules. In haloalkanes there is a van der Waal force of attraction or dipole-dipole attraction. When alkyl halide dissolve in water, there is a setup of bond takes place, and during the bond formation energy release. This energy is not enough to break the bond present in water molecule, so that the solubility of alkyl halide is very less in water. Write down the here
solubility, most important for the junction. Once again, see here, alkyl halides are polar in nature, but it is immiscible in water. Even it is because they do not form hydrogen with water, energy is required to break the hydrogen bond present between their molecules. As we know, when bond makes energy release, when bond breaks, energy consume. When alkyl halide approaches to water molecules to make a bond, there is an energy release is not enough to break the H bond present between their molecule. That is the reason haloalkanes are immiscible in water. Now, chemical property. Chemical properties of haloalkanes and haloarenes. At first, haloalkanes. First, nucleophilic substitution reaction. Word nucleo means nucleus. Nucleus contains positive charge, and philic means affection. Those species which have affection for positive charge is known as nucleophilic, and we symbolize nucleophilic, nucleo, anu, and the species which have affection for positive charge, that means it has electron present in it. Nucleophilic substitution. Examples of nucleophilic: nucleophile, most common nucleophile, cyanide, halide, nitrite, water, ammonia, some species which carry negative charge, and some species which is neutral in nature but it has lone pair electron on it. Some of the nucleophile which is known as ambivalent nucleophile, ambivalent nucleophile is those which has two donor sites. Most common example is cyanide and nitrite, thiocyanide, so on. It has two donor sites. Most important term is, remember it, ambivalent nucleophile is those nucleophile which has two donor sites. It can donate through carbon and it has donate through nitrogen because nitrogen has lone pair on it. Aage hum log iske structure ko discuss karenge, क्लियर करेंगे कि किस तरह से ये दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है. सिमिलरली नाइट्राइड, इसमें नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, ऑक्सीजन के पास भी है नेगेटिव चार्ज. एक बार ये नाइट्रोजन की तरफ से और एक बार ये ऑक्सीजन की तरफ से किस तरह से रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है. तो न्यूक्लियोफाइल जो होता है, जिसके पॉजिटिव न्यूक्लियस की तरफ अफेक्शन हो, उसे हम न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं. और न्यूक्लियोफाइल निगेटिवली चार्ज स्पेसिस भी हो सकता है, होता है, और जिसके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो, वो भी लोन पेयर प्रेजेंट है, न्यूक्लियस के प्रति अफेक्शन है. और ऐसे न्यूक्लियोफाइल जिनके दो डोनर साइट्स होते हैं, उनको बोलते हैं बाइनेट न्यूक्लियोफाइल. यहाँ लिख लो, हैविंग टू डोनर साइट्स. न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हम लोग आगे पढ़ेंगे कि दो तरह का होता है, SN2 और SN1. सबसे पहले कुछ कॉमन एग्जांपल देखेंगे किस तरह से ये न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट करता है और रिएक्शन को प्रोसीड करता है. नंबर वन, अगर कोई अल्काइल हैलाइड हम लेते हैं, एक्स में भी क्लोरीन और ब्रोमीन, और इसका रिएक्शन दिखाते हैं सोडियम हाइड्रो ऑक्साइड
यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड अगर एक्वस मीडियम में लेते हैं तो हमें पता है कि मेटल एक्वायर पॉजिटिव चार्ज एंड दिस हाइड्रोक्साइड एंड एक्वायर नेगेटिव चार्ज. हियर इज द न्यूक्लियोफाइलेज हाइड्रोक्साइड आयन. रिएक्शन प्रोसीड करेगा. अल्काइलाइट ऑल्सो पोलर नेचर. ये एक्वायर नेगेटिव चार्ज करता है और ये एक्वायर पॉजिटिव चार्ज करता है. अब यहाँ पर देखो रिएक्शन क्या बनेगा. आर के साथ क्या जाएगा OH ग्रुप और बाहर क्या निकलेगा NaX. न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन समझने से पहले एक चीज और याद है, देखो ध्यान से बच्चों कि अगर कोई अल्काइल हैलाइड हम लेते हैं और कोई न्यूक्लियोफाइल अगर है तो हमें पता है कि न्यूक्लियोफाइल को क्या चाहिए पॉजिटिव प्लेस. पॉजिटिव किसके पास है इसके पास है. इसके ये क्या है इलेक्ट्रोनेगेटिव नेचर का है. ये एक्वायर कर रहा है नेगेटिव चार्ज क्योंकि हम जानते हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिव स्पेसिस अट्रैक्ट द शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन टुवर्ड्स इट्स इट मेक्स द अल्काइल हैलाइड पोलर इन नेचर. न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा किस पर अल्काइल ग्रुप पर. न्यूक्लियोफाइल अटैक ऑन दिस और यहाँ पर हमारा सब्स्टिट्यूटेड कंपाउंड बनेगा अल्काइल ग्रुप के साथ न्यूक्लियोफाइल और बाहर निकल के आ जाएगा हैलाइड आयन. हैलाइड आयन यानी यहाँ पर हैलोजन जो है मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं गुड लिविंग ग्रुप. हैलोजन इज द गुड लिविंग ग्रुप. और इसी तरह से जितने तरह के न्यूक्लियोफाइल मिलते जाते हैं रिएक्शन प्रोसीड करता है. नेक्स्ट अल्काइल हैलाइड लेते हैं और लेते हैं वाटर. यहाँ भी वही होगा HOH आयन. यहाँ भी अल्कोहल बनेगा और बाहर क्या निकलेगा HX. यहाँ पर H प्लस OH माइनस होगा. यहाँ भी माइनस ये प्लस इसके साथ OH जाएगा और इसके साथ H जाएगा. ओके थर्ड एग्जांपल हमें देखना है कि हमारे पास न्यूक्लियोफाइल क्या है. अगर हम अमोनिया लेते हैं अमोनिया के पास हमको रिएक्शन पता है कि लोन पर इलेक्ट्रॉन होता है और इसके साथ कितने हाइड्रोजन अटैच होते हैं तीन हाइड्रोजन अटैच होते हैं NH3 एग्जाम्पल होता है. अब ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है बोलो कौन यहाँ अटैक करेगा. यहाँ पर ये लोन पेयर जो है वो इस पर अटैक करेगा अल्काइल लाइट पर. कंपाउंड क्या बनेगा R NH2 और बाहर क्या निकलेगा HX. क्या बना यहाँ पर 1 डिग्री अमाइन. नेक्स्ट नंबर 4 व्हेन अल्काइल हैलाइड ट्रीटेड विथ ROCH3. ओके देयर इज अ लोन पेयर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट ऑन इट. लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है नेगेटिव चार्ज हो गया और R पर क्या रहेगा पॉजिटिव चार्ज. कंपाउंड क्या फॉर्म होगा नंबर 4 व्हेन अल्काइल हैलाइड ट्रीटेड विथ NaOCH3 सोडियम मेथॉक्साइड. सोडियम इज अ मेटल कैरी पॉजिटिव चार्ज एंड ऑक्सीजन कैरी नेगेटिव चार्ज. हियर इज द न्यूक्लियोफाइल इज ऑक्सीजन. हियर इज हैलोजन अल्काइल हैलोजन एक्वायर नेगेटिव चार्ज एंड अल्काइल ग्रुप एक्वायर पॉजिटिव चार्ज ROCH3 एंड NaX. ये क्या बना ईथर. नेक्स्ट एग्जांपल व्हेन अल्काइल हैलाइड ट्रीटेड विद पोटेशियम साइनाइड. This is a pure ionic compound because metal is present. It acquires positive charge. Carbon acquires negative charge. This will form alkyl cyanide and KX cyanide. When alkyl halide treated with silver cyanide. It will form alkyl isocyanide and KX. This is very important question for NCERT for board exam. Potassium cyanide
अल्काइलाइट के साथ रिएक्ट करके अल्काइल साइनाइड बनता है, जबकि सिल्वर साइनाइड अल्काइलाइट के साथ रिएक्ट करके अल्काइल आइसोसाइनाइड बनाता है। ऐसा क्यों? सिंपल सी बात स्टूडेंट, पोटाशियम साइनाइड प्योर आयनिक कंपाउंड है। जब इसको हम एक्वस कंडीशन में डालेंगे पोटाशियम आयन एंड साइनाइड आयन फॉर्म होगा, और कार्बन पर जो नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है कार्बन नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बनाओगे तो कार्बन के पास भी नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है, नाइट्रोजन के पास लोन पर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, लेकिन कार्बन और कार्बन के बीच में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनता है, इसीलिए कार्बन पर प्रेजेंट नेगेटिव चार्ज इजिली अवेलेबल होता है, कंपाउंड बनता है अल्काइल साइनाइड। लेकिन जब अल्काइल हैलाइड सिल्वर साइनाइड के साथ रिएक्शन बनाता है तो सिल्वर और कार्बन के बीच में कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। कार्बन ने तो अपना बॉन्ड इसके साथ शेयर कर लिया है, इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है, तो सिर्फ प्रेजेंट कहाँ है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर प्रेजेंट है। इस कंडीशन में नाइट्रोजन न्यूक्लियोफाइल है और वो अटैक करेगा अल्काइल ग्रुप पर और कंपाउंड बनेगा अल्काइल आइसोसाइनाइड, इसको हम लोग बोलते हैं आइसोसाइनाइड। इसको याद करके रखोगे, भूलोगे नहीं। सिमिलरली अगर ये सब एम्बाइडेंट न्यूक्लियोफाइल का एग्जांपल है, अगर हम फिर अल्काइल हैलाइड ट्रीटेड विद पोटाशियम नाइट्राइड इट विल फॉर्म अल्काइल नाइट्राइड RONO एंड KX व्हेन अल्काइल हैलाइड ट्रीटेड विद सिल्वर नाइट्राइड AgNO2 इट विल फॉर्म RNO2 इट इज कॉल्ड नाइट्रो अल्केन एंड KX लाइक साइनाइड इट इज ऑल्सो एम्बाइडेंट न्यूक्लियोफाइल। अल्काइल हैलाइड पोटाशियम नाइट्राइड के साथ रिएक्ट करेगा तो बनाएगा अल्काइल नाइट्राइड, और जब अल्काइल हैलाइड सिल्वर नाइट्राइड के साथ करेगा तो बनाएगा नाइट्रो अल्केन, इसको बोलते हैं अल्काइल नाइट्राइड। लास्ट अगर अल्काइल हैलाइड को हम विग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्ट कराएंगे, एक ऑर्गेनोमेटैलिक कंपाउंड होता है, तो फॉर्म होता है हायर अल्केन और बाय प्रोडक्ट निकल जाता है, क्योंकि पता है कि मैग्नीशियम पर पॉजिटिव चार्ज, इस पर नेगेटिव आएगा, ये भी नेगेटिव और ये भी पॉजिटिव, तो पता है ये कौन किसको अप्रोच करेगा, ये अल्काइल ग्रुप इस अल्काइल ग्रुप को अप्रोच करेगा क्योंकि यहाँ पर ये न्यूक्लियोफाइल है, और एक्स किसके साथ जाएगा, मैग्नीशियम के साथ जाएगा, तो यहाँ पर हायर अल्केन बनता है। सिमिलरली लास्ट एग्जांपल अगर अल्काइल हैलाइड को हम किसी स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट के प्रेजेंस में करते हैं, फॉर एग्जाम्पल लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, रिड्यूसिंग एजेंट जो क्या प्रोवाइड करता है, हाइड्राइड आयन। अगर ये हम देखते हैं यहाँ भी नेगेटिव पॉजिटिव है, अगर ये हम देखते हैं इस तरह से क्या बनेगा, तो देखते हैं यहाँ पर कि फॉर्मेशन ऑफ अल्केन टेक्स प्लेस और हैलाइड आयन बाहर आता है। ये कुछ एग्जांपल्स हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के जो कि अल्काइल हैलाइड के साथ हमने देखा और डिफरेंट प्रोडक्ट को फॉर्म किया। स्टूडेंट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर कन्वर्जन पॉइंट ऑफ व्यू, फॉर कंप्लीट द रिएक्शन पॉइंट ऑफ व्यू। आगे हम लोग पढ़ेंगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कितने तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं, और कैसे उसमें क्या केमिस्ट्री उसमें इन्वॉल्व होता है उसको याद करोगे।